क्या आपको पता है दुनिया की सबसे लंबी हिचकी 68 साल तक चली थी। चार्ल्स ऑसबोर्न नाम के एक शख्स को 1922 में हिचकी आनी शुरू हुई और रुकने का नाम ही नहीं लिया। वो सोते, खाते, काम करते, लेकिन हिचकी चलती रही। आखिरकार 1990 में हिचकी खुद ही बंद हो गई, यानी 68 साल बाद। सोचो, अगर तुम्हें इतनी लंबी हिचकी आ जाए तो क्या करोगे? कमेंट में बताओ और ऐसे भी मजेदार फैक्ट्स जानने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।